आज स्मोक किए छुप छुप के आ जाओ। क्या क्या बंदे ना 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 मारना निकला रहा है भी आई है। मेरे सामने बताओ। नहीं नहीं यार अरे 94 फ्रेंड। हाँ सामने वाले घरों में आप लो जी। हाँ तो हाँ आगे दो मारे अब आप। लाइट ले ले यार। आपका क्या नाम है? धोखा ऐसे नहीं होता। आप जंप करके आते तो फिर था ना। आप ऐसे ही आ रहे हो गन पकड़ के तो कैसे कर ले। आज स्मोक किए छुप छुप के आ जाओ। चलो कमांडो।